हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। जी जी जनाब आला। काफ़ी टाइम से तो आपको ये लग रहा होगा कि मैं कोई वीडियो पोस्ट ही नहीं कर रहा। हम्म, लेकिन अभी थोड़ा मैं बिज़ी हूँ। हम्म, टाइम नहीं मिल पा रहा यार वीडियो बनाने के। ये कवर्ड बनाई है और ये एलईडी पैनल बनना है और उधर वो किचन तैयार हो रही है। शायद आपको ये लग रहा होगा काफ़ी टाइम से मैं वीडियो नहीं बना रहा। बनाऊँगा यार, डोंट वरी, बनाऊँगा। ऐसी बात नहीं है, फ्रेंड का तो आना ही है। कभी कभार काम भी करना पड़ता भाई, ये थोड़ी ना ओनली फॉर जिम। नहीं, बच्चे भी देख रहे हैं, माँ बाप भी देख रहे हैं, रिश्तेदार भी देख रहे हैं, सब देखना पड़ता है। मर्द की ज़िंदगी यही है यार, करना ही क्या है। मर्द की ज़िंदगी यही है, मेहनत, मजदूरी। हम्म, हाँ, और रखे क्या ज़िंदगी में। खाओ कमाओ, ऊपर वाले का नाम लो, अल्लाह को याद करो, नमाज़ पढ़ो, सारे काम को अंजाम दो, मेहनत करो, मजदूरी करो। ओके, नेक्स्ट टाइम फिर मुलाकात होगी। अभी फ़िलहाल के लिए शुक्रिया आप सबका।